ये मोबाइल के अंदर चाक गिर गई थी, उसकी वजह से इसका रिंगर जो आता है वो फट गया है। तो इसका सॉल्यूशन करके बताएंगे, तो ये वीडियो पर बने रहें। ये रिंगर डब्बी है, इसको आपको चेंज कर देना है। तो यहाँ पर हमने रिंगर को नया डाल दिया है, ये रिंगर डब्बी है, इसको नया डाल दिया है। अब हम चेक कर लेंगे कि हमारा प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हुआ या नहीं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा रिंगर का सॉल्यूशन हो चुका है। तो आप भी अपने मोबाइल को इस तरीके से रिंगर डाल सकते हो। तो हमारा जो भी प्रॉब्लम था उसका सॉल्यूशन हमने कर दिया है। तो हाँ गाइस, आपने देख लिया कि हमने Redmi 5G मोबाइल का किस तरीके से रिंगर डब्बी को चेंज कर दिया है। तो ये हमारी रिंगर डब्बी थी, वो फट गई थी, उसकी वजह से हमें चेंज करना पड़ा। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, और अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। और हाँ दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब जरूर कर दें। धन्यवाद दोस्तों।